हाय दोस्तों अभी आप लोगों के साथ जो दिक्कत आ रहा है कि मोबाइल पे जो है साउंड नहीं आ रहा है, इसको लेके मैंने एक वीडियो बनाया था कुछ दिन पहले। तो उसमें बहुत की प्रॉब्लम सॉल्व हुआ था, लेकिन अब बहुत कोई बोलता है कि भाई मेरा कंपनी अलग है फ़ोन का, तो वो वाला सेटिंग नहीं है। और मुझे उस कमेंट पे देखने को मिला था। तो घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके साथ ये दिक्कत आ रहा है कि या तो देखिए, या तो ये हेडफोन का सिंबल आ रहा है ऊपर में, या फिर नहीं भी आ रहा है, फिर भी अगर आपको मोबाइल पे साउंड नहीं आ रहा है, तो फिर घबराने की ज़रूरत नहीं है। मोबाइल का कुछ इंटरफेयर रहता है जो कि आपको मैं बताऊंगा। और इंटरनल प्रॉब्लम जो रहता है वो खुद से आप लोग सॉल्व कर सकते हो। उसके लिए कोई दुकान वुकान में जाइएगा ना, बिना मतलब में आपको बता देगा। दुकान में क्या होगा, बोल देता है कि भाई ये प्रॉब्लम है, इतना बड़ा प्रॉब्लम हो गया, 500 लगेगा, 1000 लगेगा, इसमें 1 टका भी खर्चा नहीं होता है। तो आप लोग क्या पैसा लॉस ही होता है। तो उसमें आप लोग जो इंटरनल प्रॉब्लम होता है वो आप घर में बैठ के ही कर सकते हैं। वो क्या दिक्कत है, सॉफ्टवेयर में आपको सब कुछ बताऊंगा। तो आप लोग बने रहिए वीडियो में, चैनल पर सब्सक्राइब करके बाजू वाला बेल आइकन कॉल पे जरूर सेलेक्ट करिएगा। दोस्तों यहाँ पर सिंपल आपको जाना है मोबाइल वाला सेटिंग पे, और मोबाइल वाला सेटिंग पे आप लोग जैसे कि जाते हो तो आपको इस तरह का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। अब यहाँ पर आने के बाद दोस्तों नीचे आइएगा साउंड एंड वाइब्रेशन, इसमें क्लिक करिएगा। यहीं पर सारा खेला होता है दोस्तों। सारा मोबाइल पे तकरीबन इस तरह का सेटिंग रहता है, जो कि मेरा है, सारा मोबाइल पे रहता है। यहाँ पर जब आते हैं तो साउंड जब नहीं आता तो यहाँ पर देखिए मीडिया वॉल्यूम को फुल कर दीजिएगा, ठीक है। सारा फुल रहेगा। और रिंग वॉल्यूम को, मेरा अभी साइलेंट है, मतलब वाइब्रेशन है, आपका इसको फुल करना पड़ेगा, ठीक है। इसको फुल कर दीजिएगा, मेरा ठीक है, मेरा कोई दिक्कत नहीं होता, इसलिए मैं इसको बंद करके रखा हूँ। आपको फुल करना है क्योंकि आपको मोबाइल पे साउंड नहीं आ रहा, पहले आपको ठीक करना पड़ेगा। उसके बाद आपको आना होगा डॉल्बी एटमॉस में। तो मेरा डॉल्बी है, मेरा फोन मोबाइल में जो है डॉल्बी है। अगर आपको में डॉल्बी नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं है, आपको यहाँ से बैक मतलब नहीं है तो कोई दिक्कत नहीं, आपको इसे ऑप्शन नहीं मिलेगा। उसके नीचे दोस्तों डू नॉट डिस्टर्ब आपका ऑफ रहना चाहिए। किसी भी प्रकार अगर ऑन हो गया हो खुद से तो ये ऑफ रहना चाहिए। ओके। उसके बाद यहाँ पर दोस्तों आपके शेड्यूल में क्लिक करना पड़ेगा। शेड्यूल में आपका अगर लगा हुआ रहता है ना, देखिए शेड्यूल होता है ना, देखिए इवेंट में एनी कैलेंडर में लगा हुआ रहता है, तो उसको बंद कर दीजिएगा। ऑटोमेटिकली वो साउंड बंद हो जाता है, फिर आपको कोई काम करेगा नहीं, मतलब साउंड आएगा ही नहीं। फिर आपको यहाँ से बैक आना है। फिर उसके बाद दोस्तों यहाँ पर देखिए फ़ोन में दो है, ये सब में कोई दिक्कत नहीं। रिंगटोन के लिए जब कॉल आता है उसके लिए है। और लाइव कैप्शन एक आता है, वो आपको ऑटोमेटिकली, ये वाला ऑप्शन शायद आपको मोबाइल पे नहीं होगा, या पे होगा भी तो आपको यहाँ पे बंद कर देना है लाइव कैप्शन को। और मीडिया में हाई प्लेयर में आपको ओपन करना पड़ेगा, सो मीडिया ऑन लॉक स्क्रीन को, इसको चालू रखना पड़ेगा। और पिन मीडिया प्लेयर में आपका अगर चालू है तो उसको बंद कर दीजिएगा, ठीक है। फिर आपको नीचे आना पड़ेगा। नीचे में आपको देखिए शॉर्टकट टू प्रिवेंट रिंगिंग को आपको ओपन करना पड़ेगा, जो कि ऊपर में देखने को मिल रहा है। उसके नीचे डिफ़ॉल्ट नोटिफिकेशन साउंड, आपको यहाँ पर क्लिक क्लिक करिएगा और क्लियर वाला में क्लिक करना है, ठीक है। आपका नन में क्लिक होगा, आपको क्लियर वाला में क्लिक करना पड़ेगा। और उसके बाद डिफ़ॉल्ट अलार्म साउंड में आपको हीलियम में आपको क्लिक करना पड़ेगा, देखिए हीलियम में, ठीक है। कार्बन में क्लिक नहीं करिएगा। उसके बाद ये सब सारा करिएगा। और उसके बाद डायल पे टोन आपका मोबाइल पे क्लिक होगा नहीं होगा वो उससे कोई मतलब नहीं पड़ता है, ये सब सारा कर दीजिएगा। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर एक ऑप्शन है जिसमें इसका नाम है ऑलवेज शो आइकॉन वैन इन वाइब्रेट मोड। तो ये आपका अगर चालू होगा इसको तुरंत बंद कर दीजिएगा, समझाइएगा। उसके बाद इसे सारा कुछ कर लिया, फिर यहाँ पर पिकअप टू साइलेंस में क्लिक करिएगा। और आपको यहाँ पर अगर ये चालू होगा तो इसको ये बंद कर दीजिएगा। ये सब सारा सेटिंग करिएगा। मीडिया कंट्रोल में आइएगा, अगर आपको ये चालू होगा इसको बंद कर दीजिएगा। यहाँ पर सारा सेटिंग मैंने आपको बता दिया तकरीबन। और मल्टी वॉल्यूम में भी आके ये अगर चालू होगा इसको बंद कर दीजिएगा। ये सब सारा सेटिंग आप लोग कर दीजिएगा। उसके बाद आप लोग मोबाइल पे क्या होता है कि रीस्टार्ट का एक ऑप्शन मिलता है, पावर बटन दबिएगा तो रीस्टार्ट का ऑप्शन मिलता है, उसको एक बार क्लिक करिएगा। मोबाइल जब रीस्टार्ट होगा, ओपन होता है, फिर आप लोग क्या काम करिएगा मैं आपको बता देता हूँ। सबसे पहले आपको गाना वाना बजाना है, यूट्यूब में जाकर वीडियो सर्च करके बजाना है, आपका साउंड ऑटोमेटिकली आ जाएगा। लेकिन किसी प्रकार साउंड नहीं आ रहा है और हेडफोन वाला साइन ऊपर में फिर भी शो कर रहा है, आपको एक काम करना पड़ेगा। जहाँ से आप लोग हेडफोन को डालते हो ना, उस जगह में कुछ हेडफोन टूट के फंस गया है, तो फिर आपका आउट इंटरनल प्रॉब्लम है, उसको आप लोग को निकालना पड़ेगा। किसी भी तरह से निकाल सकते हो तो निकालिए, और नहीं निकाल सकते तो फिर आपको केयर में देना पड़ेगा, ठीक है। सारा तरीका बता दिया। आपका किस तरीके से प्रॉब्लम था मुझे कमेंट बताइएगा। आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ तो कमेंट पे जरूर बताइएगा। चैनल सब्सक्राइब कर बाजू वाला बेल आइकन ऑल पे सेलेक्ट करिएगा। सारा घरेलू नुस्खा के लिए मोबाइल रिलेटेड वीडियो डालते रहता हूँ, तो सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट में, टाटा।